कप सिरप निशा बेपार चेर लंबी कोलकाता जाए न्यूज 7 खोलताड़ पर नुआ तथ्य सामना को आसी कोलकातारू कटक दे पश्चिम ओडिशा सारा बेपार चली कप सिरप स्लो पॉइजन न्यूज 7 स्टिंग ऑपरेशन पर पश्चिम ओडिशा रे धरपगड़ जोरदार होइछि गोटिए पर गोटिए मास्टरमाइंड पुलिस कब्जा को आसुछन्ते ए कारोबार रखियो आहुरी फिटिबारे लागिछि मास्टरमाइंड साननेगी पर एबे कब्जा को आसिछि लक्ष्मीनारायण अग्रवाल ओरफ गोलू बलांगीर सदर थाना पुलिस 40 पेटी कप सिरप जबत करिथिबा बेले मास्टर माइंड गोलू सह 4 जन को गिरफ करिछे एमाने दीर्घ वर्ष धरी राज्य बाहरु बलांगीर समेत सारा पश्चिम ओडिशा को कप सिरप चालान करुथिबा जणा पड़िछे बलांगीर ठारू नुआपड़ा छत्तीसगढ़ सह कोलकाता एवं झारखंड पर्यंत ए कप सिरप बेपार चेर लंबीछे सेबडे 5 दिनिया रिमांड रे आनी साननेगी सह 2 जन अभियुक्त को पुलिस पचराउचरा करुछे गतकाली गिरफ होइथिबा अन्य 5 जन को पुलिस रिमांड आनिबार सूचना रहिछे तेबे खोलताड़ बेले जो तथ्य सामना को आसिछि ताहा बेस गंभीर कटकरू परिबा क्रेट भितरे लुचाई चालान हेउछि पेटी पेटी कप सिरप ए संपर्क में अधिक सूचना देवाई फोन लाइन जोड़ी होती आम प्रतिनिधि चिन्मय मिश्र चिन्मय जो भाव में गोटे पर गोटे तथ्यर खुलासा करुछि पुलिस और से आउ गोटे सफलता मिली गतकाली 3 जन को गिरफ कर आउ जड़े मास्टरमाइंड रही निश्चय मधु जो भाव में न्यूज 7 सिरप स्लो पॉइजन आरंभ होता मिशन से पुलिस निज तत्परता देखा बर्तमान सुधा पुलिस 11 जन को यही घटना गिरफ कर सारी तेज गत 10 तारिख दिन कप सिरप जो मास्टरमाइंड कहला सानो नेगी ताको पुलिस रिमांड आनी रिमांड रे घन घन पचरा उचरा चलती पुलिस सानो नेगी जो सूचना आधार पुलिस धीरे धीरे गोटे पर गोटे पाहाच चढ़ार लगी तेज गतकाली जो भाव में कप सिरप जो मास्टरमाइंड कह सबुठारु बड़ व्यवसायी लक्ष्मीनारायण अग्रवाल जार डाकना गोलू ताकू पुलिस रंगे हाथ धरी तेज गत डिसेम्बर मसरे लड़ंबा थाना पाखरे तार निज गाँव में पुलिस खबर पाई गोलूर घरे चढ़ाऊ करथिला किंतु सेठारे गोलू को न पाइथिले पेटी पेटी लक्षाधिक टंकार कप सिरप पुलिस पाइथिला सेबठारु गोलू फरार थिला तेबे सेबठारु पुलिस गोलू उपरे तीक्ष्ण नजर रखिथिला एवं गतकाली पूरी फिल्म स्टाइल गोलू को धरबार सफल होता है विपुल परिमाण कप सिरप जबत कर तेज सबुठ बड़ कथा हूँ पुलिस को जो इनफर्मेशन मिली प्रकृत में यही कप सिरप आसूची क्यों तेज गतकाली धरपकड़ समय पुलिस जाना पाई कप सिरप गुड़िक कटक रू आसूची एवं ता पूर्व जो सब कप सिरप आसूला रायपुर छत्तीसगढ़ रांची एवं कोलकाता विभिन्न अंचल सीधा सड़क आसूला तेज पुलिस तत्परता पर जो कप सिरप माफिया माने रही ट्रिक को टिके चेंज करेतु गतकाली स्पष्ट भाव देखुए कि भाव में जो टमाटो कार्टून रही कार्टून भितर कप सिरप अणा जाऊला पुलिस को चकमा देवाई एभली नुआ नुआ ट्रिक माफिया माने आपणाउछन्ति किंतु काली रंगे हाथ गोलू पुलिस हाथ में धरा पड़ी आशा कर गोलू ही यही कारबार मास्टरमाइंड एवं सबुठारु अधिक इन्वेस्ट करुवा बेपारी हिसाब से गोलू ही परिचय पाई जेहेतु से कटक रू आणुला सामान तेज प्रकृत में कटक केउ अंचल रू आणुला यही निशा कारबार पछरे किए किए अच्छा निश्चय पुलिस खोलताड़ करुवा तेज एसपी आमको जहाँ सूचना देते प्रकृत में कटक रू जिन आसूला तेज केउठ आसूला और क्या पाखर आसूला एनिकी वर्तमान सुधा निहाती भाव में चिन्मय कहबाकू गले गोटिए पर गोटिए सफलता तो निहाती भाव में मिली न्यूज 7 खोलताड़ पर नुआ नुआ तथ्य सामना को आसुछि एवं वर्तमान जो तथ्य सामना को आसी बेस सांघातिक जे किभली भाव में पुलिस को चकमा देबा पई परिबा क्रेट भितरे एहाकु लुचाई पेटी पेटी कप सिरप चालान करा जाउथला वर्तमान आहुरी 3 जन पुलिस कब्जा को आसिछंती सेमानंकु रिमांड राणी अधिक पचराउचरा करिबा परे मध्य आहुरी अनेक तथ्य सामना को आसीबो आहुरी अनेक अपराधी मध्य पुलिस कब्जा को आसीबे खबर उपरे नजर रखंतु चिन्मय बहुत बहुत धन्यवाद चिन्मय मिश्र रहितला प्रतिनिधि जे संपर्क रे अधिक सूचना देउथिले।